वेलकम टू आरपीआर एजुकेशन। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कारपालक सहायक की जो आप लोगों ने सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम दिए थे, तो फिर अभी जो कट ऑफ जो निकल के आ गई है, आप लोग कट ऑफ कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वहाँ से जाके आप लोग इस पेज में आ जाएंगे। फिर यहाँ जो डाउनलोड दिख पा रहे हैं आप लोग पीडीएफ, इस पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करके यहाँ पे देख पाएंगे आपका जो कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है कैसा कट ऑफ गया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ये जो है कैटेगरी और यहाँ कट ऑफ आप लोग देख लीजिए। जनरल यूआर के लिए यहाँ पे कट ऑफ देख लीजिए। उसके बाद जनरल फीमेल यूआर के लिए, फिर ईबीसी के लिए, बीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए, ठीक है, मेल फीमेल दोनों के लिए। तो फिर आप लोग देख लीजिए। और मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका जो रिटन टेस्ट यानी लिखित परीक्षा कब होगी, अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए आप लोग प्रतीक्षा करें। तो फिर दोस्तों इतना ही वीडियो था, आप लोग को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके जरूर जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।